तो दोस्तों आज हुई है गर्ल्स और बॉयज के बीच में ट्रैक्टर स्टंट करने का कंपटीशन। चलिए तो शुरू करते हैं। तो पहले स्टंट आते हैं गर्ल्स के। अब स्टंट आते हैं बॉयज के। वो यार कितने शानदार स्टंट है। वैसे आपको किसके स्टंट ज्यादा अच्छे लगे, गर्ल्स के या बॉयज के?